गाइस तो यार आज मैं को मिलाता हूँ 35 लाख के अंदर मिलने वाली 3 सबसे हसीन दिखने वाली सुपर बाइकों से। तो वीडियो में अंत तक बने रहना एंड जैसे तुम्हारी फेवरेट सुपर बाइक आएगी वीडियो को लाइक करके और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो नंबर 3 पर सुजुकी हायाबुसा और इस बाइक का एक्चुअल प्राइस है सिर्फ और सिर्फ 17 लाख रुपए। एंड नंबर 2 पर विराजमान है चिल जैसी चालबाज आंखों वाली BMW की S1000RR। एंड इस बाइक को अपना बनाने के लिए आपको देने पड़ेंगे पूरे 30,50,000 रुपए और वो भी सिर्फ और सिर्फ एक्सोरूम। एंड फाइनली नंबर 1 पर आ रहा है यमराज, नाम है जिसका कावासाकी निंजा ZX10R। इस बाइक का प्राइस आपको बताना है नीचे कमेंट करके।